हम यहाँ पर वीडियो बनाइए सामने। ये कौन जगह पुल है बाबा? हरसिंहपुर है। अच्छा, तो हरसिंहपुर पुल पे पानी चढ़ गया है। जी जी, पानी चढ़ गया। अच्छा, यहाँ पे मछली अभी मारा जा रहा है क्या? लगभग 2 फीट पानी होगा या 1 फीट? 2 फीट है। अच्छा, 2 फीट। सबको चलता है, जितना मन हुआ जितना ले लिया 1 किलो। साले गिरिया तो उठा भी ना पाएगा। हरसिंहपुर का वीडियो है। हरसिंहपुर पुल पे पानी चढ़ चुका है जी, करीब 2-2.5 फीट पानी है जी, आप देख रहे हैं।